शेफ एक अंदर चिकन टिक्का टेबल। ओके, अंदर चिकन टिक्के लिए ले, अदरक कीमा लिया थोड़ा, गार्लिक कीमा, मिर्च कीमा लिया, पुदीना लिया थोड़ा और धनिया पत्ता भी। मैं पे इसको कीमा मारेंगे, ऐसा बारीक कीमा मारना। कीमा रेडी हो गया, ऐसा ऐसा पीस करना। नींबू थोड़ा, अदरक लहसुन पेस्ट, कलर सॉल्ट, ब्लॉक सॉल्ट, थोड़ा चाट मसाला, जीरा पोड़ी, धनिया पोड़ी, गरम मसाला, इलाच पोड़ी, मारवाड़ी मेथी थोड़ा से थोड़ा, ब्लैक पेपर, हल्दी मार के लगाया ना, उसको आधा ऐड करेंगे ऐसा। बेसन भून के लगे सो है, स्पून लगा डाल देंगे इसमें। काजू पेस्ट, दही 2 स्पून, क्रीम, मस्टर्ड ऑयल, हरी मिर्ची पेस्ट मिलाएंगे। अभी भट्टी में लगाएंगे, ऐसा राउंड सीख लेने का। देखेंगे हाँ थोड़ा डन हो गया था, ऐसा काट लगाना का और देखेंगे